अभी नहीं खाया मामा खाई हमको बहुत ज्यादा कर रहे हैं। Look here. अरे भाई आपका वीडियो देखो। गाड़ी भाई का वीडियो। अब पहले इसमें घुस जाएगा, ठीक है ना सर? जो यू ब्रिंग सम बैग, बस खींच लीजिए आप। यस, थोड़ा जब चिपक जाता है ना उसको खींचना पड़ता है। कोई बात नहीं, उसमें कर सकते हैं, उसमें कर सकते हैं। नहीं, एक मिनट आप ना सर, एक मिनट ऐसे भी कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे भी कर सकते हैं। अंदर नहीं आता। हाँ, खींचना पड़ता है, बस हो गया। आड़ी मारी। वो नहीं भी वो घुसाते हैं, इसलिए वो बैलेंसिंग आता है ना दोनों साइड का, बराबर करने के लिए। हाँ, ये मजादार है कि नहीं? फारूक भाई अब भी ट्राई करो, तुम्हारा कस्टमर को दिखाएंगे ना। मारिए पहले, और मिनट पहले एक मारना पड़ेगा, मार के लिया उसको। यस।